मैं डॉक्टर चौधरी हूँ, बोन एंड जॉइंट स्पेशलिस्ट एशियन हॉस्पिटल में काम करता हूँ। हमारे पेशेंट रहे हैं मिस्टर नूर, बड़े अच्छे जेंटलमैन हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनका एक एक्सीडेंट हुआ जिसमें काफ़ी सीरियस इंजरीज हुई थी उनको। लेफ्ट साइड में फ्लोटिंग शोल्डर था, लेफ्ट और राइट साइड की मल्टीपल रिब्स टूट गई थी, उससे फ्लेल चेस्ट बोलते हैं वो हो गया था, उनको सांस लेने में प्रॉब्लम हो गई थी और बैकबोन में भी 4-5 फ्रैक्चर हो गए थे। वो वेंटिलेटर पे थे, आईसीयू में रहे, काफी क्रिटिकल थे इनिशियली। फ्लोटिंग शोल्डर को हमने स्टेबलाइज कर दिया। उस टाइम हमने ये प्लान बनाया कि उनकी सर्जरी थोड़ी शॉर्ट हो, लंबी सर्जरी उस वो कंडीशन में नहीं थे कि उनकी बॉडी लंबी सर्जरी ले पाए, तो हमने एक शॉर्ट सर्जरी का जो रूट होता है वो यूज किया। हमने एक हुक प्लेट से क्लेविकल को स्टेबलाइज कर दिया, सर्जरी भी छोटी रही और फ्लोटिंग शोल्डर भी स्टेबलाइज हो गया। उसके बाद नूर साहब क्विकली रिकवर हुए और आईसीयू से बाहर आ गए एंड आज मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि वो अपनी जॉब ज्वाइन कर रहे हैं एंड मेरी उनके साथ शुभकामनाएं कि आगे उनका लाइफ दोबारा से नॉर्मल रिस्टोर हो जाए। धन्यवाद। गुड मॉर्निंग एवरीवन, मेरा नाम नूर मोहम्मद है, मैं फरीदाबाद का रहने वाला हूँ। मेरा एक्सीडेंट हो गया था 16 सितंबर 2025 को। मुझे एक कार वाले ने हिट कर दिया था, तो काफ़ी ज़्यादा चोट लगी थी। मेरा कॉलर बोन फ्रैक्चर हो गया था, तो सर ने हील करा है और मेरा रिब्स काफ़ी टूट गई थी, 1 से लेके 11 तक। लेफ्ट साइड की टूट गई थी और राइट साइड की 2 रिब्स टूटी थी और मेरे बैक में भी इंजरी हुई थी, बैक के भी बोन वगैरह फ्रैक्चर हो गए थे। तो सर ने बहुत अच्छा ट्रीटमेंट करा। मैं काफ़ी दिन तक आईसीयू में था, वेंटिलेटर पे था, तो एशियन का स्टाफ ने बहुत सपोर्ट किया। जो यहाँ के जीएनएम हैं उन्होंने भी काफ़ी सपोर्ट किया, बहुत एक्टिव हैं और सर ने भी बहुत टेक केयर किया है। मतलब ऑर्ली सर रिव्यू करते थे और सर ने सर्जरी भी काफ़ी अच्छी करी है। पहले बिल्कुल भी मेरी मूवमेंट नहीं थी, अभी काफ़ी हद तक मेरी मूवमेंट हो गई है। अब मैं अपनी लेफ्ट शोल्डर को मूवमेंट कर सकता हूँ काफ़ी हद तक, 60 से 70% रिकवर हो गया हूँ और सर के टेक केयर में 100% काफ़ी जल्द हो जाऊँगा। और मैं तो ये कहता हूँ, डॉक्टर सुनील चौधरी सर बहुत अच्छे ऑर्थो के डॉक्टर हैं और टेक केयर भी अच्छा करते हैं और नेचर वाइज भी बहुत अच्छी है।